हेलो हेलो, गुड इवनिंग एवरीवन. गुड इवनिंग ऑल द स्टूडेंट्स. हिमांशी, हेलो. ओके, सो यस, इट्स ऑलरेडी 5 o'clock. वी आर गोइंग टू स्टार्ट द क्लास नाउ. ओके, विदाउट एनी फर्दर डिले. ग्रेट, यस, गुड इवनिंग. सो यस, व्हाट वी हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड, वी हैव कंप्लीटेड रेप्लिकेशन ट्रांसक्रिप्शन. Right, and we have also completed the genetic code, and we are today going to start about the translation. Okay, so what we're going to study in the translation, that we will see the entire translation process. If time allows, we are going to start the lac operon also. Okay, so that much we are going to do today. So let's move ahead and start the class. I want to check if you have understood yesterday's class or not. That's why I have kept a simple question here. Okay, in the genetic dictionary, there are 64 codons, as options are 64 amino acids are to be coded, 64 types of tRNAs are present, there are 44 nonsense codons and 20 sense codons. Genetic code is triplet. Which one do you think is correct among these? Okay, good, good. Yeah. So let me look into the options here. In the genetic dictionary, there are 64 codons. I have told you yesterday, among 64 codons, 61 codons are sense codons. Okay, these are sense codons, or you can also say these are functional. Okay, these are functional. These 61 codons will code for amino acids. So what are remaining three will do? These are called as nonsense codons or stop codons. These will be called as nonsense codons or stop codons, which help in the, okay, so termination process. They don't code for any amino acid. Okay, so that much we need to see here. So 64 amino acids are to be coded, definitely or not. 64 types of tRNAs are present, no. 64 types of codons are present. There are 44 nonsense codons, no, definitely wrong. So genetic code is triplet. Okay, so this we have seen in the last class. Okay, we have done the tally also. Agar genetic code ek hota, okay, uniplet hota, to tab kya hota? We would get only four. We would get only four codons. Kaun se codons milte humko? A, T, C, G. Ye char hi mil paate. Agar humne isko four square kar diya tha, to bhi humko sirf 16 hi mil rahe the aur hamare paas the 20 amino acids. है ना, तो इसीलिए हमने जब तीन किया तो हम लोगों को मिले 64, एंड दिस 64 वाज अ गुड नंबर. जब हम लोग 4 to the power of 4 को गए तो वो बहुत ज्यादा हो रहा था. दैट वाज नॉट यू नो ग्रुपिंग इनटू द थिंग्स व्हाट वी हैव लुक्ड हियर. ओके, तो इसीलिए हमने देन फाइनलाइज किया, तो जेनेटिक कोडॉन शुड बी अ ट्रिपलेट वन. ठीक है, ये चीजें हो गई थी ऑलरेडी. सो आई वॉज टेलिंग यू अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ टी आर एन ए. तो इसको मैंने कल कर लिया था, बस एक बार मैं रिवाइज करके आगे चल रही हूँ. ओके, सो अमॉन्ग द टू स्ट्रक्चर यू नीड टू रिमेम्बर द ओके द वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर ऑफ टी आर एन ए, दैट इज क्लोवर लीफ मॉडल. ठीक है, तो जो 3D स्ट्रक्चर ऑफ टी आर एन ए था, दैट वॉज गिवन बाई किन, विच लुक्स लाइक एल शेप स्ट्रक्चर. बट हियर इन द फिगर वॉट आई हैव शोन यू इज अ क्लोवर लीफ मॉडल विच वॉज गिवन बाई हॉली. Which was given by Hawley, and this is a two-dimensional structure. Okay, this is two-dimensional structure. So, इसमें पहले चीज मैंने क्या बताई बेटा? So, at the 3' end, there will be a presence of ACC. Okay, ACC would be the codon, and here there will be a binding site for amino acid. तो amino acid कहाँ पे आके bind करेगा? tRNA के 3' position में आके attach करेगा. ठीक है, तो 5' end में क्या होगा? कुछ नहीं, सिर्फ G रहेगा, guanosine. That much you need to remember. And there are totally three loops in the tRNA of a clover leaf model. उन तीनों में मैंने बताया first, okay, first I'm going to talk about the D arm, okay, तो D arm को पूरा DHU arm भी कह सकते हैं, okay, we can also call it as DHU arm. I had told you what is DHU, dihydrouracil, okay, dihydrouracil arm कहते हैं इसको DHU, और इसका function क्या है? It helps in the recognition for specific enzyme. ठीक है, तो रिकॉग्निशन साइट फॉर स्पेसिफिक एंजाइम का काम करता है, जैसे अमाइनो एसिड टीआरएनए सिंथेटेज. ओके, दैट इज नीडेड ड्यूरिंग द ट्रांसलेशन प्रोसेस. तो ये जो आर्म है ये हेल्प करेगा उस एंजाइम के रिकॉग्निशन में. ठीक है, प्लीज रिमेंबर दिस, डीएचयू आर्म हेल्प इन द रिकॉग्निशन ऑफ दैट एंजाइम. ठीक है, तो ये एक आर्म था. ये दूसरा आर्म जो है, इस ये क्या है? दिस इज कॉल्ड टी साई सी.
दिस सिंबल इज कॉल्ड एज साई. ओके, टी साई सी आम. तो इसका काम क्या है बेटा, इट हेल्प्स इन द राइबोसोम रिकॉग्निशन. ओके, ये है राइबोसोम रिकॉग्निशन साइट. आप मुझे पूछोगे मैम राइबोसोम को रिकॉग्निशन करने की जरूरत ही क्या है. देखो बेटा, जो जहां पे टीआरएनए है वहां पे ही तो राइबोसोम का जो लार्जर सब यूनिट है वो आके अटैच करेगा और ट्रांसलेशन का प्रोसेस स्टार्ट करेगा. आज जो आप पढ़ोगे, ठीक है, तो राइबोसोम रिकॉग्निशन साइट भी हमको बहुत जरूरी है और ये जो एंजाइम रिकॉग्निशन साइट है ये भी बहुत जरूरी है. ये दो आर्म्स जो है बहुत जरूरी है. एंड जो लास्ट थर्ड आर्म जो है दिस इज कॉल्ड एज एंटी कोडॉन लूप. तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, यहाँ पे कोडॉन्स होंगे, मतलब एंटी कोडॉन्स होंगे विच आर कॉम्प्लीमेंट्री टू द कोडॉन प्रेजेंट इन द एमआरएनए. ठीक है, तो हमारे पास क्या है अभी, हमारे पास अभी एमआरएनए है जो ट्रांसक्रिप्शन से बना था. तो हमारे एमआरएनए में नाइट्रोजन बेसेस हैं, उसमें मैंने तीन नाइट्रोजन बेस को मिला के कोडॉन बनाया. तो उस कोडॉन को यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्रीली नाइट्रोजन बेसेस अटैच होंगे, तो इसको हम बुलाते हैं एंटी कोडॉन. ठीक है, तो इतना आपको पता होना चाहिए. एंड देयर इज एन एक्स्ट्रा आर्म, इट इज आल्सो कॉल्ड एज वेरिएबल लूप. इसका फंक्शन अभी तक ठीक से हम लोगों को पता नहीं है. ठीक है, इसका फंक्शन अभी तक क्लियर नहीं है, बट ये तीन लूप का फंक्शन बहुत क्लियर है. एंड वेरी इंपॉर्टेंट इज 3' एंड अमाइनो एसिड बाइंडिंग साइट. दिस मच यू नीड टू नो अबाउट द अमाइनो एसिड. नाउ व्हाट इज अ वोबेल हाइपोथेसिस. ठीक है बेटा, आपको ये एक बार जानना है कि वोबेल हाइपोथेसिस क्या है. कई बार एक मार्क के लिए पूछ लेता है, बहुत कम पूछा है, बट आई डोंट वॉन्ट टू टेक चांस. ठीक है, तो क्या होता है ना बेटा, समझो ये टीआरएनए है. ओके, दिस इज टीआरएनए. नाउ दिस टीआरएनए हैज टू लूप्स, ये लूप नंबर वन, दिस इज लूप नंबर टू, एंड दिस इज लूप थ्री, एंड दिस इज एंटी कोडॉन लूप. ठीक है, तो ये है हमारा एमआरएनए. तो ये है एमआरएनए. तो एमआरएनए में यहाँ पे नाइट्रोजन बेसिस अटैच्ड होंगे. जैसे यहाँ पे कुछ होगा, मैं यहाँ का एग्जाम्पल ले लेती हूँ, सी यू सी. तो यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा, जी ए जी. ठीक है, तो ऐसा कॉम्प्लीमेंट्री अरेंजमेंट होगा. ठीक है, तो एमआरएनए में है कोडॉन और टीआरएनए में है एंटी कोडॉन. ठीक है, एंटी कोडॉन, तो दे बाइंड टुगेदर, सो दैट इज अ नॉर्मल प्रोसेस. लेकिन अब वोबलिंग किसको कहते हैं, ओके, वोबलिंग या फिर वोबेल हाइपोथेसिस क्या है. देखो बेटा, ये नॉर्मल है. कैन यू सी दिस, दिस फर्स्ट वन, दिस इज नॉर्मल. यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो यहाँ पे है अमाइनो एसिड दैट इज ल्यूसिन, ये हमारा टीआरएनए है. ओके, यहाँ पे एमआरएनए में पेयरिंग हो रही है एंटीकोडॉन और कोडिंग के साथ, तो ये नॉर्मल पेयरिंग है. ठीक है, जी है सी के साथ बाइंड किया हुआ, यू है ए के साथ बाइंड किया हुआ, दिस इज नॉर्मल पेयरिंग. बट कई कबार क्या होता है, जब कहीं पे भीड़ हो, ओके, अब समझो आरएनए के पास भीड़ लगी हुई है, तो तब ये क्या करेगा, ओके, तब ये क्या करेगा बेटा, ये वेट नहीं करता, टीआरएनए वेट नहीं करता कि हाँ भाई मैं एग्जैक्टली वहीं पे जाके बाइंड करूं. ये कहाँ पे जाके बाइंड कर लेगा, जहां पे उसका कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर ही नहीं है, ओनली इन द थर्ड पोजिशन. इट विल हैपन ओनली इन द थर्ड पोजिशन ऑफ द कोडॉन. ठीक है, जो कोडॉन और एंटीकोडॉन का थर्ड पोजिशन है ओनली वहां पे होता है. ठीक है, तो एंटीकोडॉन में कोई चेंजेस नहीं होंगे बेटा, एंटीकोडॉन सेम रहेगा, बट जो जी को कॉम्प्लीमेंटरी था वो सी था, है ना. बट इट इज नॉट लुकिंग फॉर सी, ये बोल रहा है हाँ भाई सी की जगह पे यू आ जाए, ये आ जाए, टी आ जाए, भले कोई भी आ जाए, मैं वहां पे टी नहीं, ओके ओके, सी या फिर जी आ जाए, कोई भी आ जाए, मैं वहां पे बेस पेयरिंग कर लूंगा. सो दिस इज वॉट वर्बल पेयरिंग इज. मतलब क्या होगा, जब भी यू नो एमआरएनए में जो कोडॉन्स हैं और टीआरएनए में एंटीकोडॉन्स हैं, जब वो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर करते हैं, तो देयर इन द थर्ड पोजिशन, ओके, इन द थर्ड पोजिशन जो एंटीकोडॉन का नाइट्रोजन बेस है वो वेट नहीं करता कि हाँ भाई मैं स्पेसिफिक कॉम्प्लीमेंटरी के साथ ही बाइंड करूँ, वो जो मिले उसके साथ बाइंड कर लेता है. ठीक है, तो इसको कहते हैं वोबेल हाइपोथेसिस. ओके, दिस इज वोबलिंग और वोबेल हाइपोथेसिस. मैं एक बेस्ट एग्जाम्पल देती हूँ बेटा आपको, जैसे समझ में आए. ओके, आप समझ लो आप एक रेस्टोरेंट में रेगुलरली खाना खाते हो, आपका फेवरेट रेस्टोरेंट है, आप वहीं पे जाते हो और वो स्पेसिफिक रेस्टोरेंट आपका फेवरेट है. लेकिन अब क्या होगा, वहां पे भीड़ बहुत लग गई आपको, आप सोच रहे हो कि हाँ भाई हमेशा तो यहीं पे खाता हूँ, भीड़ अभी बहुत है, चलो कहीं और से खा लूंगा. तो आप क्या करोगे, यू बीइंग अ टीआरएनए, आप कहीं और जाके बाइंड कर लोगे. दैट्स ऑल, बस इतना ही हो रहा है यहाँ पे. ओके, सो दिस इज वोबलिंग और वोबल पेयरिंग. ठीक है, तो इतना आपको याद रखना. ये नहीं पूछता है कई कबार, कई कबार रेयर केस में पूछ लेता है, बट वो भी सिर्फ इतना ही क्वेश्चन. ओके, वोबल पेयरिंग क्या है, वोबल पेयरिंग वो है जो थर्ड पोजीशन के एंटीकोडॉन में
उसके जो कॉम्प्लीमेंट्री है उसके अलावा वो किसी और के साथ भी बाइंड कर लेता है। ओके okay? और उस थर्ड पोजीशन को हम कहते हैं आई। ओके okay? आई कहते हैं उसको, आई पोजीशन, थर्ड वन को आई पोजीशन कहते हैं। वो एक आपको याद रखना है। ओके सो दिस मच यू नीड टू रिमेम्बर अबाउट वोबिलिंग। नाउ कमिंग टू ट्रांसलेशन, आपको जो बहुत जरूरी तरीके से पढ़ना है वो है ट्रांसलेशन। ठीक है, तो होता क्या है बेटा ट्रांसलेशन में, हम लोगों ने सेंट्रल डॉग्मा देखा, देर इज अ प्रेजेंस ऑफ डीएनए, डीएनए हैज वेरी इंपॉर्टेंट जेनेटिक इंफॉर्मेशन। तो वो जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है वो कोडेड फॉर्म में है, उसको एमआरएनए में डीकोड हुआ और कॉपी हुआ। ठीक है, एमआरएनए में भी क्या है, डीकोडेड इंफॉर्मेशन ऑफ डीएनए व्हिच इज कॉपीड इनटू इट। अब ये जो एमआरएनए है ये इंफॉर्मेशन से हमको प्रोटीन बनाना है। ठीक है, तो ट्रांसलेशन जो है यूकैरियोट्स में ये होता है साइटोप्लाज्म में, लेकिन ट्रांसक्रिप्शन होता है न्यूक्लियस में। बट इन द केस ऑफ प्रोकैरियोट्स वहां पे कोई केस ही नहीं है न्यूक्लियस साइटोप्लाज्म जैसा, एक ही सारा कंपार्टमेंट है, तो वहीं पे ट्रांसक्रिप्शन वहीं पे ट्रांसलेशन होता है। दिस आई हैव टोल्ड यू इन द लास्ट क्लास। ठीक है, प्लीज रिमेंबर ट्रांसलेशन इन यूकैरियोट्स अकर इन साइटोप्लाज्म। ओके चलो, तो भी ट्रांसलेशन होने के लिए तो कुछ कंडीशंस हैं। तो क्या होता है, सबसे पहले ट्रांसलेशन प्रोसेस होने के लिए फर्स्ट थिंग दैट हैपेंस इज एक्टिवेशन ऑफ अमाइनो एसिड। ठीक है, तो अभी सेल में अमाइनो एसिड्स तो हैं। ओके अमाइनो एसिड्स तो हैं, वो बेचारे ऐसे ही पड़े हुए हैं। ओके तो हमको क्या करना है, ट्रांसलेशन करना है तो हमको एक्टिवेट करना है। हाँ भाई अमाइनो एसिड तुम एक्टिवेट हो जाओ, अभी प्रोटीन बनने वाला है। क्यों? क्योंकि प्रोटीन बनता है अमाइनो एसिड से, वी नीड अमाइनो एसिड, सो अमाइनो एसिड्स आर गेटिंग एक्टिवेटेड। सो हाउ दे विल बी गेटिंग एक्टिवेटेड, कैसे वो एक्टिवेट होंगे, सो हियर यू विल सी। ओके तो यहाँ पे देख लो, ये इंडिकेट्स अमाइनो एसिड। ओके अमाइनो एसिड विद द हेल्प ऑफ सम एनर्जी दैट इज एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ओके सो अमाइनो एसिड विद द हेल्प ऑफ एटीपी ये बनाएगा एक एंजाइम कॉम्प्लेक्स। यू हैव स्टडीड द बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर इन 11th, आपने 11th क्लास में बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर पढ़ा है, वहां पे आपने क्या पढ़ा था बेटा, जहां पे एंजाइम और सबस्ट्रेट होता है, एंजाइम सबस्ट्रेट मिला के एक बनता है एंजाइम कॉम्प्लेक्स। ठीक है, इसको कहते हैं एंजाइम कॉम्प्लेक्स, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज प्रोडक्ट। ठीक है, इसको प्रोडक्ट भी कहते हैं, एंजाइम कॉम्प्लेक्स बनता है। तो इसी तरीके से यहाँ पे अमाइनो एसिड विद द हेल्प ऑफ एटीपी ये बन रहा है एक कॉम्प्लेक्स। ठीक है, तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे देख लो। ओके यहाँ पे कॉम्प्लेक्स बना है, तो एंजाइम कहाँ है मैम, कौन सा एंजाइम है यहाँ पे, वी आर टेकिंग एन हेल्प ऑफ अमाइनो असाइल टीआरएनए सिंथेटेज। एंजाइम का नाम क्या है, अमाइनो असाइल टीआरएनए सिंथेटेज। अब क्या होगा, ये जो एक्टिवेशन के लिए रेडी हो रहा है अमाइनो एसिड, ये अमाइनो एसिड क्या करेगा, बाइंड करेगा दिस एंजाइम के साथ, अमाइनो असाइल टीआरएनए सिंथेटेज के साथ यहाँ पे बाइंडिंग कर जाएगा। ठीक है, तो बाइंड करने के लिए हम लोगों को एनर्जी चाहिए अभी, तो एनर्जी क्या होगी, एटीपी, यहाँ पे देख रहे हो एडिनोसिन, यहाँ पे ग्लूकोज है, तीन फॉस्फेट है, दैट इज एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के हेल्प के साथ अमाइनो एसिड अटैच हो रहा है टू द एंजाइम अमाइनो एसिड टीआरएनए सिंथेटिस। अब ये एंजाइम क्या करेगा, ये अमाइनो एसिड को अटैच करवा लेगा खुद के साथ, अमाइनो एसिड को अटैच करवा लेगा। अब अटैच करवा लेने के बाद, ओके आफ्टर द अटैचमेंट देयर इज रिमूवल ऑफ टू फॉस्फेट। ठीक है, यहाँ पे दो फॉस्फेट बाहर निकल गए हैं, उनको हम कह सकते हैं पाइरोफॉस्फेट। ओके तो पाइरोफॉस्फेट कह लो आप, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट कह लो, तो दो फॉस्फेट बाहर निकलते हैं विच लीव्स द एएमपी, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट। दो फॉस्फेट निकल गए तो क्या बचा, सिर्फ एएमपी बचा। तो अब जो कॉम्प्लेक्स बना है, जो एंजाइम कॉम्प्लेक्स बना है, इसमें क्या होगा, अमाइनो एसिड है, एएमपी है विथ एंजाइम, तो ये सारा बना के कॉम्प्लेक्स बना रहा है। एंजाइम कौन सा है, अमाइनो असाइल टीआरएनए सिंथेटेज। तो रिमूवल कितना हुआ, दो फॉस्फेट ग्रुप, पाइरोफॉस्फेट और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। ठीक है, इसको हम कहते हैं एक्टिवेशन ऑफ अमाइनो एसिड। ओके तो एक्टिवेशन ऑफ अमाइनो एसिड हो गया। अब हम आते हैं सेकेंड स्टेज में, जिसको कहते हैं हम चार्जिंग ऑफ टीआरएनए। ओके टीआरएनए को चार्ज करना जरूरी है बिफोर द प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशन। तो चार्ज कैसे होगा, अब देखो जैसे मैंने बताया सेल के साइटोप्लाज्म में जिस तरीके से अमाइनो एसिड घूम रहा था, जिसको एक्टिवेट किया, हाँ भाई प्रोटीन बनाना है तुम आ जाओ, तो इसके साथ हमको टीआरएनए भी चाहिए प्रोटीन के सिंथेसिस में। तो जैसे टीआरएनए घूमते रहता रह रहा था सेल में, तो उसका चार्ज करना जरूरी है।
तो अब हम क्या करेंगे, देखो ये जो कॉम्प्लेक्स आपको दिख रहा है ना, ये जो कॉम्प्लेक्स दिख रहा है, लुक एट दिस टू नंबर, ठीक है। तो अमाइनो एसिड टीआरएनए सिंथेटेज के पास अमाइनो एसिड है, ठीक है, अमाइनो एसिड है। अब क्या होगा, यहाँ पे रिमूवल ऑफ एएमपी होगा, ओके, एएमपी बाहर चला जाएगा और कौन आके अटैच करेगा, टीआरएनए आके अटैच करेगा, ठीक है, टीआरएनए आके अटैच कर देगा, कहाँ पे, ये एंजाइम के साथ आके बाइंड करेगा। तो अब क्या होगा, ये टीआरएनए चार्ज हो रहा है अमाइनो एसिड के साथ, कौन से एंजाइम में, एंजाइम के अंदर अमाइनो एसिड टीआरएनए सिंथेटेज के साथ, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं चार्जिंग, ओके, चार्जिंग ऑफ टीआरएनए। तो यहाँ पे देख लो क्या बचा था हमारे पास, अमाइनो एसिड एएमपी का एंजाइम कॉम्प्लेक्स बना था, ठीक है, इसके साथ हमने क्या ऐड किया, टीआरएनए को ऐड किया। तो अब क्या बचा हमारे पास, अमाइनो एसिड के साथ टीआरएनए बचा है, उसके साथ एंजाइम, ओके, इन दोनों के साथ एंजाइम भी बचा हुआ है, ओके, एंजाइम भी बचा हुआ है। बट यहाँ पे देख लो, यहाँ पे देख लो, जैसे ही टीआरएनए अमाइनो एसिड के साथ जुड़ गया, तो इसका मतलब है टीआरएनए चार्ज हो गया। अब क्या होगा, टीआरएनए अमाइनो एसिड अपने सर पे लेके एंजाइम से बाहर निकल जाएगा, तो इस टीआरएनए को हम कहते हैं चार्ज्ड टीआरएनए। अब यहाँ पे दिख रहा है आपको अमाइनो एसिड टीआरएनए एंड एक्टिवेटेड अमाइनो एसिड, ठीक है। तो ये जो टीआरएनए है अभी एक्टिवेटेड है विद द अमाइनो एसिड ऑन इट्स टॉप, तो अब क्या होगा, ये डिसोसिएट हो जाएगा एंजाइम के साथ, तो इसके साथ एएमपी भी बाहर जाएगा, एंजाइम भी बाहर जाएगा, हमको मिलेगा एक्टिवेटेड टीआरएनए विद अमाइनो एसिड इन इट। आपको समझ में आ गया मैंने अभी क्या बोला, यहाँ पे देख लो बेटा, क्लियर पिक्चर एक और बार यहाँ पे देख लो, जस्ट लुक इन टू इट। सो वॉट आई टोल्ड यू, पहले हमको एक्टिवेट करना है अमाइनो एसिड को, ओके, सो हियर देयर इज एन अमाइनो एसिड। अमाइनो एसिड के साथ आपने क्या मिला लिया, एटीपी मिला लिया। देखो एटीपी ये किसके साथ यहाँ पे बाइंड हो रहा है, यहाँ पे एंजाइम है अमाइनो एसिल टीआरएनए सिंथेटेज, ये एंजाइम है यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या बना रहा है, दिस एंजाइम टोटली क्या बना रहा है, देखो यहाँ पे एंजाइम है, यहाँ पे अमाइनो एसिड है और यहाँ पे एएमपी है, तो निकला कौन, दो फॉस्फेट, ओके, दो फॉस्फेट यहाँ पे बाहर निकले हैं, कैन यू सी हियर, दो फॉस्फेट। तो यहाँ पे आप क्या लिख लोगे, अमाइनो एसिड प्लस एएमपी प्लस एंजाइम, तो एंजाइम कौन सा है, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिखा है ये एंजाइम, एंजाइम कौन सा है, अमाइनो एसिड टीआरएनए सिंथेटेज। तो ये बना कॉम्प्लेक्स, इसको हम कहते हैं फर्स्ट प्रोसेस एक्टिवेशन ऑफ अमाइनो एसिड, ठीक है, ये है एक्टिवेशन ऑफ अमाइनो एसिड। अब क्या हुआ, अब क्या होगा, जो साइटोप्लाज्म में टीआरएनए जो घूम रहा था, ये अभी आएगा चार्जिंग के लिए, ये टीआरएनए आके यहाँ पे बाइंड कर जाएगा एंजाइम में, ठीक है, एंजाइम में आके बाइंड करेगा, एंड सिर्फ एंजाइम के साथ बाइंड नहीं करेगा, यहाँ पे जो अमाइनो एसिड है उसको भी अपने साथ चार्ज कर लेगा, मतलब इट विल अटैच इटसेल्फ टू द अमाइनो एसिड। तो अब क्या हो गया, टीआरएनए सिर्फ टीआरएनए नहीं रहा, टीआरएनए के साथ अमाइनो एसिड है, एंड नाउ दिस टीआरएनए इज कॉल्ड एज चार्ज्ड टीआरएनए। अब ये क्या करेगा, इसका काम ही ये था बेटा, देखो टीआरएनए को एंजाइम में जाना किस लिए था, क्योंकि अमाइनो एसिड को साथ में लाना था। अब टीआरएनए अमाइनो एसिड को अपने साथ ले लिया, तो एंजाइम को छोड़ दिया उसने, अब वो जाएगा ट्रांसलेशन के प्रोसेस में, ठीक है। तो ये जो टीआरएनए है, इसके सर पे अमाइनो एसिड है, ये सेपरेट हो गया एंजाइम के साथ, ओके, सो दिस इज कॉल्ड चार्जिंग, ये है बेटा चार्जिंग। तो यहाँ पे कौन डिसोसिएट हो गए, यहाँ पे देखो ये एएमपी बाहर निकला जैसे टीआरएनए अंदर गया, और जब टीआरएनए अमाइनो एसिड के साथ चार्ज होके बाहर निकला, तो एंजाइम भी सेपरेट होके डिसोसिएट हो गया, ठीक है। तो दिस इज द फर्स्ट टू प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशन, ये जो स्टेप्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं ट्रांसलेशन के, ठीक है। तो हम लोगों ने एक्टिवेशन को खत्म कर दिया और चार्जिंग ऑफ टीआरएनए को भी खत्म कर दिया। अब एक चीज मैं आपको बताना चाहती हूँ, जब ट्रांसलेशन होता है ना, तो पर्टिकुलर अमाइनो एसिड के लिए देर इज अ स्पेसिफिक टीआरएनए, ठीक है, मतलब एक टीआरएनए उसी टाइप के अमाइनो एसिड के साथ बाइंड करेगा, ओके, तो मैं समझ समझना कि हाँ भाई टीआरएनए कॉमन है, किसी भी अमाइनो एसिड के साथ जाके बाइंड करेगा, नहीं, ओके, कौन सा अमाइनो एसिड है उसी अमाइनो एसिड के साथ सिमिलर और स्पेसिफिक टीआरएनए होगा, ठीक है, वो आपको याद रखना है। तो अब ट्रांसलेशन में आपको मैंने बताया द फर्स्ट स्टार्ट कोडॉन इज एयूजी, है ना, स्टार्ट कोडॉन हमारे एमआरएनए में कौन है, एयूजी है। तो एयूजी को कोड करने वाला, ओके, यूजी को कोड करने वाला अमाइनो एसिड कौन सा है, मिथियोनिन,
ठीक है, मिथियोनिन। तो अब जो हमने बनाया चार्ज टीआरएनए, जो फर्स्ट चार्ज टीआरएनए है, उसके सर पे कौन सा अमाइनो एसिड है? फर्स्ट चार्ज टीएनए जो रेडी होना चाहिए, वो कौन सा अमाइनो एसिड को कोड करेगा? यस, टेल मी इन द चैट बॉक्स। मिथियोनिन, राइट? मिथियोनिन को कोड करेगा। तो दिस मच यू नीड टू रिमेम्बर, ओके? मिथियोनिन, क्लियर? चलो, तो अब हम क्या करेंगे, अब देखेंगे प्रोसेस में। एक्टिवेशन ऑफ अमाइनो एसिड हो गया, उसके साथ साथ चार्जिंग ऑफ टीआरएनए भी हो गया। तो अब प्रोसेस में फर्स्ट प्रोसेस है इनिशिएशन, मतलब इनिशिएट हो रहा है प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशन। तो किसकी जरूरत है? व्हाट आई हैव रिटर्न्ड हियर लेफ्ट में, ये रिक्वायरमेंट्स है बेटा, इनकी जरूरत है ट्रांसलेशन का प्रोसेस करने के लिए। ओके, सो ऑल दीज आर रिक्वायर्ड, दीज आर रिक्वायरमेंट्स, ओके, दीज आर रिक्वायरमेंट्स, ठीक है। तो इनिशिएशन के लिए राइबोसोम चाहिए हमको, mRNA चाहिए और tRNA चाहिए, ठीक है। राइबोसोम क्यों चाहिए? बिकॉज राइबोसोम इज अ प्रोटीन फैक्ट्री। mRNA क्यों चाहिए? mRNA के पास ही तो डीकोडेड इंफॉर्मेशन है, जिसके हेल्प से उस डीकोडेड इंफॉर्मेशन को हमको ट्रांसलेट करना है प्रोटीन के लैंग्वेज में, है ना, ट्रांसलेशन करना है प्रोटीन के लैंग्वेज में। तो इसके लिए हेल्प कौन कर रहा है? tRNA हेल्प कर रहा है, ठीक है। तो इतने सारे लोग चाहिए प्रोसेस के लिए। अब आपको मैंने बताया था राइबोसोम में दो सब यूनिट्स होते हैं, एक स्मॉलर सब यूनिट और एक लार्जर सब यूनिट, ठीक है। तो फर्स्ट क्या होगा, जो राइबोसोम का स्मॉलर सब यूनिट है वो अटैच कर जाएगा एमआरएनए के साथ। तो यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये जो है दिस इज स्मॉल राइबोसोमल सब यूनिट, इट अटैचेस इटसेल्फ टू द एमआरएनए। ये क्या दिख रहा है आपको, 5' to 3'। तो ये है हमारा एमआरएनए, ठीक है, ये अटैच कर जाएगा। लेकिन कहाँ पे अटैच करेगा, कहाँ पे अटैच करेगा? इट विल सी वेयर देर इज अ प्रेजेंस ऑफ स्टार्ट कोडॉन, ठीक है। स्टार्ट कोडॉन देखेगा और एक सीक्वेंस देखेगा जिसको हम कहते हैं शाइन डेलगार्नो सीक्वेंस। यहाँ पे दिख रहा है आपको, दिस इज शाइन डेलगार्नो सीक्वेंस, मतलब ये जो प्रोसेस हो रहा है ना, ये जो कॉम्प्लेक्स बनने वाला है अभी ट्रांसलेशन का कॉम्प्लेक्स, ये कॉम्प्लेक्स बनने के लिए देर इज अ मशीनरी। तो मशीनरी आके एक के साथ बाइंड करेगी। अब एमआरएनए को जो स्मॉल राइबोसोमल सब यूनिट आके अटैच करेगा, उसको कैसे पता चलेगा कि हाँ भाई मुझे यहीं पे आके अटैच करना है? ये रिकॉग्नाइज करेगा इस सीक्वेंस के साथ, जो सीक्वेंस है GGAGG, दिस इज कॉल्ड शाइन डेलगार्नो सीक्वेंस। इस सीक्वेंस के रिकॉग्निशन से ही स्मॉल राइबोसोमल यूनिट यहाँ पे आके अटैच करेगा। जहां पे शाइन डेलगार्नो सीक्वेंस होगा वहीं पे स्टार्ट कोडॉन होगा, उसके बाजू में ही स्टार्ट कोडॉन उसको मिलेगा, ठीक है। इतना क्लियर हो रहा है सबको? तो अब क्या हो गया, एमआरएनए था, स्मॉल राइबोसोमल सब यूनिट आके अटैच कर लिया, वहां पे शाइन डेलगार्नो सीक्वेंस था, उसके साथ साथ स्टार्ट कोडॉन भी है, ओके? अब क्या हुआ, अब जो चार्ज्ड टीआरएनए था ना हमारे पास, चार्ज्ड टीआरएनए, वो आके यहाँ पे बाइंड करेगा एयूजी के साथ। मैंने बताया स्टार्ट कोडॉन इज एयूजी, इसके लिए जैसे स्टार्ट कोडॉन एमआरएनए में, उसी तरह टीआरएनए का इनिशिएटर टीआरएनए होता है। दैट इनिशिएटर टीआरएनए हैज अमाइनो एसिड, दैट इज मिथियोनिन। मैंने आपको ये बात अच्छे से बताई थी, ओके? मिथियोनिन इन द केस ऑफ यूकैरियोट्स एंड फॉर्माइल मिथियोनिन इन द केस ऑफ प्रोकैरियोट्स। आपके सिलेबस में प्रोकैरियोट्स का ट्रांसलेशन है, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने पिक्चर लगाया है फॉर्माइल मिथियोनिन, ठीक है। जो फर्स्ट अमाइनो एसिड होगा वो फॉर्माइल मिथियोनिन है, वो बाइंड होके चार्ज हुआ है इनिशिएटर टीआरएनए के साथ। अब क्या हुआ है, ये जो चार्ज टीआरएनए जिसके सर पर फॉर्माइल मिथियोनिन है, वो आके अटैच करेगा विद द स्टार्ट कोडॉन, ठीक है। तो स्टार्ट कोडॉन में एयूजी है, उसका एंटीकोडॉन टीआरएनए में है यूएसी, एंड अटैचमेंट इज कंप्लीटेड। अब अटैचमेंट हो गया, अब नेक्स्ट क्या होगा, जो लार्जर सब यूनिट है राइबोसोम का, वो ढूंढेगा हाँ भाई कहाँ पे है इनिशिएटर टीआरएनए। तो जैसे ही उसको इनिशिएटर टीआरएनए मिलेगा, वो आके बैठ जाएगा उसके ऊपर, ठीक है, टीआरएनए के ऊपर आके लार्जर राइबोसोमल सब यूनिट आके बैठेगा, क्लियर। तो इतना सब कुछ बनता है ना, तो इसको हम कहते हैं इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स। मतलब सारा जो प्रोसेस ट्रांसलेशन का स्टार्ट होने के लिए ये कॉम्प्लेक्स बनना जरूरी है। कॉम्प्लेक्स में कौन कौन है, एमआरएनए है, टीआरएनए है जो चार्ज्ड है अलोंग विद अमाइनो एसिड, उसके साथ हमारे पास राइबोसोमल सब यूनिट्स हैं। फर्स्ट स्मॉलर सब यूनिट का अटैचमेंट होता है,
जैसे टीआरएनए में ज्वाइन किया, लार्जर सब यूनिट का अटैचमेंट होता है, तो ये पूरा जो कंप्लीट कॉम्प्लेक्स है इसको हम कहते हैं इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स, दिस इज कॉल्ड एज इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स। ठीक है, चलो अब क्या होगा, जो ये लार्जर सब यूनिट है ना, इसके पास तीन साइट्स हैं। ठीक है, लार्जर सब यूनिट के पास तीन साइट्स हैं, जो नेमिंग है ए साइट, पी साइट और ई साइट। ठीक है, ए साइट का नाम है एक्सेप्टर साइट, पी साइट का नाम है पेप्टिडाइल साइट और ई साइट का नाम है एग्जिट साइट। ठीक है, जैसे ही यहाँ पे टीआरएनए, चार्ज टीआरएनए फॉर्माइल पिथियोनिन को लेके यू नो कॉम्प्लीमेंटरली कोडॉन के साथ अटैच हुआ है, इसके साथ यहाँ पे लार्जर सब यूनिट आ गया, तो देख लो जहां पे टीआरएनए है वहां पे पी है, ओके, दैट इज पी साइट। तो दिस पी साइट इंडिकेट्स पेप्टिडाइल साइट, मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा, यहाँ पे होगा अटैचमेंट ऑफ प्रोटीन। अभी ये फर्स्ट है तो यहाँ पे आपको अटैचमेंट नहीं दिख रहा है, ये फर्स्ट है, यहाँ पे आपको अटैचमेंट नहीं दिखेगा, जैसे ही ये मूवमेंट स्टार्ट करेगा तो अटैचमेंट होता जाएगा, तो इसीलिए यहाँ पे दिया है पेप्टिडाइल साइट। ठीक है, तो पेप्टिडाइल साइट के राइट साइड में है एक्सेप्टर साइट, एक्सेप्टर मतलब व्हाट, समथिंग इज एक्सेप्टिंग और रिसीविंग। तो एक्सेप्टर साइट में कौन आके बैठेगा, नया टीआरएनए, नया जो चार्ज टीआरएनए है वो आके बैठेगा। ठीक है, तो दिस यू नीड टू रिमेम्बर, ये सारा जो है ये इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स बन के कर रहा है। ठीक है, इतना समझ में आ गया आपको, अभी मैं प्रोसेस ने एक्सप्लेन नहीं करी हूँ, नो स्टिल आई हैव नॉट एक्सप्लेन द प्रोसेस, जितना अभी तक एक्सप्लेन किया है ये समझ में आ रहा है, टेल मी यस इफ इट इज। इतना डिफिकल्ट मत बनाओ बेटा इसको, ये बहुत सिंपल है, बस एक बार आप समझ लो तो देन इट इज वेरी इजी। ओके हिमांशी, चलो तो अब हमने क्या किया, देखो ये डायग्राम यहाँ पे देखो, ओके, सो हियर वी आर गोइंग टू रीड द एलोंगेशन। तो यहाँ पे क्या है बेटा, दिस इज एयूजी, ओके, ये जो है ये स्टार्ट कोडॉन है, इसका जो कॉम्प्लीमेंट्री है वो एंटी कोडॉन है, ये जो है ये टीआरएनए है, आई विल चेंज द कलर, एमआरएनए है, एंटीकोडॉन है, टीआरएनए है, इसके साथ साथ यहाँ पे देखो फॉर्माइल मिथियोनिन का अटैचमेंट हुआ है। अब क्या करेगा, ये पी के राइट में होगा एक्सेप्टर साइट, अब नया जो अमाइनो एसिड होगा वो टीआरएनए के साथ वो यहाँ पे आके बैठेगा। ठीक है, वो यहाँ पे आके बैठेगा, जैसे ही ये यहाँ पे आके बैठेगा हमारा जो लार्जर और स्मॉलर राइबोसोमल सब यूनिट है वो राइट साइड मूव कर देगा, जैसे नेक्स्ट अमाइनो एसिड आके यहाँ पे बैठेगा, इस कोडॉन में आके बैठेगा, देन व्हाट हैपन, द राइबोसोमल यूनिट विल मूव टुवर्ड्स राइट साइड, वो मूव करेगा राइट साइड में। अब क्या हो गया, जैसे वो उसने मूव किया तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे देख लो, ओके, जैसे उसने मूव किया तो अब क्या हुआ, जो यहाँ पे मिथियोनिन था, जो यहाँ पे मिथियोनिन था पी के साथ जो चिपका हुआ था वो कहां पे चला गया, इसके साथ जाके चिपक गया, ओके, इट हैज गॉन टू द अटैचमेंट विद द नेक्स्ट वन। तो यहाँ पे जैसे ये मूव किया, आपने देख लो ये मूव किया, तो यहाँ पे जो फर्स्ट टीआरएनए था, ये फर्स्ट वाला टीआरएनए था, ये एग्जिट साइट में पहुंच गया। सी देयर इज एन एमआरएनए और यहाँ पे कॉम्प्लेक्स है, ये कॉम्प्लेक्स इज ए राइट साइड मूव करेगा, है ना, राइट साइड शिफ्ट करेगा, तो ये जो फर्स्ट टीआरएनए जो पी पोजीशन में था वो अब ई में चला गया, है ना, वो अब ई में चला गया। इज इट अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से बेटा, दिस इज फर्स्ट डायग्राम है, ओके, ये सेकेंड डायग्राम है और ये थर्ड डायग्राम है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख लो, तो ये जो टीआरएनए है फर्स्ट टीआरएनए, ये एग्जिट साइट पे जाके निकल जाएगा बाहर, और ये जो नया एक्सेप्टर में आया था, है ना, सेकेंड वन जो नया एक्सेप्टर में आया था उसका जो अमाइनो एसिड है वो यहाँ पे पेप्टिडाइल में आके यहाँ पे बाइंड कर जाएगा। तो यहाँ पे एक अमाइनो एसिड है, यहाँ पे एक अमाइनो एसिड है, तो पेप्टिडाइल साइट में क्या हो रहा है, अटैचमेंट हो रहा है। मैंने बताया ना, एक पहले ही था मिथियोनिन, उसके साथ जो दूसरा आया था वो भी अटैचमेंट हुआ है। तो अब क्या होगा, अब फिर आगे जाएगा, ठीक है, अभी फिर जब आगे जाएगा राइबोसोमल सब यूनिट, तो अब क्या होगा, जो पी साइट में है वो ई साइट में जाएगा, और नए से फिर एक्सेप्टर साइट में नया टीआरएनए अमाइनो एसिड को लेके आएगा। ठीक है, तो ऐसे ही ऐसे आते आते रहेगा, जो अमाइनो एसिड अमाइनो एसिड पेप्टिडाइल साइट में एक दूसरे के साथ अटैच होते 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 एक पेप्टिडाइल
चेन बनाएगा, प्रोटीन बनाएगा, और जो टीआरएनए अमाइनो एसिड को दे दिया वो एग्जिट साइट से निकल जाएगा, और जो नया चार्ज टीआरएनए आ रहा है अमाइनो एसिड को लेके वो एक्सेप्टर साइट में आएगा. तो इस सारे जो बाइंडिंग और अटैचमेंट हो रहा है वो पी साइट में हो रहा है. इज दिस क्लियर? ये क्लियर हो रहा है एलोंगेशन कैसे हो रहा है? देखो बेटा, एमआरएनए जो है ना, आप ऐसे याद रखो, एमआरएनए इज मूविंग टुवर्ड्स द लेफ्ट साइड. ओके, एमआरएनए लेफ्ट साइड मूव हो रहा है, जो राइबोसोमल यूनिट है वो राइट साइड मूव हो रहा है. ओके, मूव तो सिर्फ राइबोसोम हो रहा है, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं कह रही हूँ, राइबोसोमल यूनिट इज मूविंग टुवर्ड्स राइट एंड द एमआरएनए विल बी गोइंग टुवर्ड्स लेफ्ट. ओके, तो पहले जो पी से स्टार्ट हुआ था वो टीआरएनए ई से बाहर निकलेगा, और जो ए में नया टीआरएनए आएगा वो पी में जाएगा, पेप्टिडाइल ग्रुप बनाएगा, प्रोटीन चेन बनाएगा, फिर ई से बाहर निकलेगा. तो ऐसे करके कई सारे टीआरएनए आएंगे अमाइनो एसिड को लेके, और वो पेप्टिडाइल साइट में अटैच करते करते एग्जिट साइट से टीआरएनए बाहर निकल जाएंगे. दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज एलोंगेशन प्रोसेस ऑफ टीआरएनए. क्लियर? ये एलोंगेशन प्रोसेस है. तो अब क्या होगा, समझ लो सारा हमारा जो ट्रांसलेशन है वो खत्म हो गया, और हमारे पास अमाइनो एसिड जमते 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 एक पूरा प्रोटीन का चेन बन गया. अभी हमारे पास एक पूरा प्रोटीन का चेन है. समझ लो ये फर्स्ट वाला मिथियोनिन था, ये सेकंड वाला कोई पता नहीं कुछ तो थायलानाइन का था, ऐसे ऐसे करके सारे अमाइनो एसिड को मिला के प्रोटीन बना. अभी हमको ये इनफ है, इतना प्रोटीन हमको काफी है. तो अब क्या होगा, जैसे मैंने बताया ना, हमारा जो राइबोसोम है वो राइट साइड शिफ्ट करते करते वो एक साइट पे आएगा जिसका नाम है स्टॉप कोडॉन. ठीक है, तो ट्रांसलेशन होते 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 हमारा जो राइबोसोमल सब यूनिट है वो आएगा स्टॉप कोडॉन के पास. तो स्टॉप कोडॉन के पास आते ही अभी कोड नहीं कर पाएगा कोई अमाइनो एसिड के साथ, है ना, कोई भी अमाइनो एसिड के साथ कोड नहीं कर पाएगा, तो वो ऐसे ही बैठा हुआ रहता है राइबोसोमल यूनिट. जैसे ही स्टॉप कोडॉन के पास आता है वो ऐसे ही बैठा हुआ रहता है. तो अब कौन आएगा, अब यहाँ पे एक नया फैक्टर आएगा. ओके, नया फैक्टर आएगा जिसको कहते हैं रिलीज फैक्टर. ओके, रिलीज फैक्टर. ये रिलीज फैक्टर आके क्या करेगा बेटा, ये बाइंड करेगा हमारे राइबोसोम के साथ. ओके, इट विल बाइंड विद द राइबोसाइम. राइबोसोम के साथ जब ये बाइंड करेगा तो अब क्या होगा बेटा, डिसोसिएशन होगा. किसका डिसोसिएशन होगा, जो प्रोटीन बना है ये बाहर निकल जाएगा, और जो लार्जर सब यूनिट है वो सेपरेट हो जाएगा, जो स्मॉलर सब यूनिट है वो सेपरेट हो जाएगा, और जो एमआरएनए है वो सेपरेट हो जाएगा. तो सब चीजें सेपरेट सेपरेट हो जाएंगी. क्लियर? तो इन सारे चीजों से एट द लास्ट हमें मिला क्या, हमको मिला ये अमाइनो एसिड बन के जो जुड़ के बना है प्रोटीन. ओके, दिस इज कॉल्ड टर्मिनेशन ऑफ ट्रांसलेशन. ट्रांसलेशन का टर्मिनेशन है ये. टर्मिनेशन कैसे होता है, जैसे राइबोसोम कंटिन्यू करते जाता है एमआरएनए में स्टॉप कोडॉन आएगा. ओके, तीन स्टॉप कोडॉन्स मैंने बताया था, यूएए, यूएजी और यूजीए. ओके, तो ये कोई भी अमाइनो एसिड के साथ कोड नहीं करते, ये वहां पे आके रुक जाता है. तो इसके बाद एक नया हीरो आता है रिलीज फैक्टर, ये आके बाइंड करता है राइबोसोम के साथ, और ये कहता है कि हाँ भाई अब खत्म हो गई कहानी, स्टॉप कोडॉन मिल गया, अब सारे आप डिसोसिएट कर जाओ. तो सारे एक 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 करके डिसोसिएट कर जाते हैं. और जो रिलीज फैक्टर है ना बेटा, वो बहुत सारे टाइप्स के होते हैं, जैसे रिलीज फैक्टर 1, 2, 3, 4, बेस्ड ऑन व्हाट काइंड ऑफ एमआरएनए इट इज एंड व्हाट टाइप ऑफ प्रोटीन इज सिंथेसाइजिंग. कौन सा टाइप का प्रोटीन हो रहा है, क्या टाइप का एमआरएनए है, उसके हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिलीज फैक्टर्स आके बाइंड करते हैं, और कौन सा स्टॉप कोडॉन है. ठीक है, तो ये सारा प्रोसेस है बेटा ट्रांसलेशन का. डिड यू अंडरस्टैंड व्हाट आई जस्ट सेड? आपको क्या चीजें क्लियर हो गई, एक्टिवेशन क्या है, चार्जिंग क्या है, प्रोसेस में इनिशिएट कैसे हुआ, एलोंगेशन कैसे हुआ, टर्मिनेशन कैसे हुआ? इफ यू हैव एनी डाउट्स आस्क मी राइट नाउ. ये नहीं, अभी अभी पूछो. इफ यू हैव एनी डाउट्स रिगार्डिंग ट्रांसलेशन, अभी मुझे पूछो. हाँ, मैंने और एक चीज भूली बोलने के लिए, आपका जो एमआरएनए होता है ना, उसमें एक साइट होता है जिसको हम कहते हैं यूटीआर. ओके, यूटीआर विल बी देयर ड्यूरिंग, यू नो, इन बोथ द एंड्स. यूटीआर इसको कहते हैं हम अनट्रांसलेटेड रीजन विच इज प्रेजेंट both the 5 prime end and the 3 prime end of the mRNA. mRNA के दोनों ही एंड में आपको अनट्रांसलेटेड रीजन मिलेगा. ठीक है बेटा, मैं रिवाइज करूं क्या, शुड आई रिवाइज इट वंस अगेन, और इज इट क्लियर, नो नीड ऑफ रिविजन? से समथिंग, देर आर ओनली टू स्टूडेंट इन द मीटिंग, से समथिंग.
Yes, class 12 and Himanshi. Do you need revision? Have you understood? Understood है तो yes understood लिखो, नहीं revision. Okay, Himanshi, I'll revise it once again. चलो ठीक है, मैं क्या करूंगी बेटा, इसको हटा देती हूँ, मैं नया शीट लेती हूँ, आपको नए शीट में एक्सप्लेन करूंगी. ये सारे चीजों ने तो आपने देख लिया है ना, ये सारा चीज तो आपने देख लिया. आई टेक न्यू स्क्रीन. ठीक है, तो फर्स्ट ट्रांसलेशन जो हो रहा है बेटा, हमारे पास क्या है, हमारे पास एमआरएनए है. वी हैव एमआरएनए विद अस. ओके, सो दिस एमआरएनए इज मेच्योर एमआरएनए विच इज रेडी फॉर ट्रांसलेशन. ओके, ये रेडी है अभी ट्रांसलेशन होने के लिए. तो अब क्या होगा बेटा, अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे ट्रांसलेशन का प्रोसेस. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट द प्रोसेस. तो फर्स्ट प्रोसेस में आपको काम क्या करना है, आपको करना है एक्टिवेशन ऑफ अमाइनो एसिड. ठीक है, आप करना है. ओके, अमाइनो एसिड को रेडी, एक्टिवेट मतलब कुछ नहीं बेटा, आपको उसको रेडी करना है ताकि वो क्या करे, टीआरएनए के साथ बाइंड हो सके. तो ये जो अमाइनो एसिड है बेटा, ये बाइंड करेगा एंजाइम के साथ. ओके, ये जाके बाइंड करेगा एंजाइम के साथ. कौन सा एंजाइम? अमाइनो असाइल टीआरएनए सिंथेटेज, ये एंजाइम का नाम है. ठीक है, ये अमाइनो एसिड एंजाइम के साथ जाके बाइंड करेगा. ये करने के लिए एटीपी की जरूरत थी हमको, ये प्रोसेस करने के लिए एटीपी की जरूरत थी. ठीक है, तो अब क्या हुआ, जैसे अमाइनो एसिड एंजाइम के साथ जाके बाइंड हुआ, तो हमको टोटली मिला क्या, हमको मिला अमाइनो एसिड जिसके साथ एंजाइम है, अमाइनो एसिड टीआरएनए सिंथेटेज. उसके साथ आपको क्या मिलेगा यहाँ पे, एटीपी. आपके पास एटीपी है. ठीक है, अब क्या होगा, अब क्या होगा, ये जो कॉम्प्लेक्स है, I'll change the color. ये जो कॉम्प्लेक्स है जिसमें ये ई और एटीपी है, इसके साथ कौन आके जुड़ेगा, हु विल कम एंड जॉइन हियर, यहाँ पे आके जुड़ेगा बेटा टीआरएनए. ओके, यहाँ पे कौन आ रहा है, टीआरएनए की एंट्री हो रही है. तो टीआरएनए जब एंटर होगा तो अब क्या होगा, यहाँ पे अमाइनो एसिड तो था ही, अमाइनो एसिड लगा हुआ है एंजाइम में, तो अब कौन अटैच करेगा इसके साथ, टीआरएनए अटैच कर लेगा. बट जो एटीपी था वो क्या होगा बेटा, वो दो फॉस्फेट अपना बाहर निकाल देगा. ठीक है, तो दो फॉस्फेट बाहर निकाल जाएगा, और जो रिमेनिंग था वो मोनोफॉस्फेट था. ठीक है, तो अब वो मोनोफॉस्फेट भी जब टीआरएनए का इंट्रोडक्शन हुआ तो वो भी बाहर निकल जाता है. ठीक है, तो एट लास्ट कौन रिमेन बनता है, ठीक है, तो एट लास्ट यहाँ पे मैं लिख देती हूँ. तो यहाँ पे जो एटीपी है इसका यहाँ पे रिमूवल होगा दो फॉस्फेट ग्रुप्स का, तो बचा था सिर्फ एएमपी. अब वो भी एएमपी बाहर गया तो कौन आके अटैच किया, टीआरएनए. तो अब ये जो कॉम्प्लेक्स हमको मिला है, नाउ दिस कॉम्प्लेक्स व्हाट वी हैव गॉट, तो इसके पास कौन है, टीआरएनए है, एंजाइम है और अमाइनो एसिड है. अब हमको क्या मिलेगा, टीआरएनए मिलेगा जिसके साथ अमाइनो एसिड है. नाउ दिस इज कॉल्ड एज चार्ज्ड टीआरएनए. नाउ दिस इज कॉल्ड एज चार्ज्ड टीआरएनए. नाउ दिस इज चार्ज्ड टीआरएनए. ओके, सो दिस इज व्हाट वी नीडेड, इसी की हमको तलाश थी. दिस इज व्हाट वी नीडेड बेटा, टीआरएनए विद अमाइनो एसिड. तो अमाइनो एसिड का एक्टिवेशन हो गया. ठीक है, टीआरएनए ने अमाइनो एसिड के साथ बाइंड कर लिया, हमको सिर्फ इतना ही चाहिए था. ठीक है, तो ये सारे प्रोसेस में बीच में हमने एनर्जी को यूटिलाइज किया, बस इतना याद रखो. ठीक है, तो ये सारा खत्म हो गया. अब आएंगे प्रोसेस में हम, तो नाउ वी विल कम टू द प्रोसेस. तो प्रोसेस में क्या हो रहा है, प्रोसेस में फर्स्ट होगा बेटा इनिशिएशन. ठीक है, तो इनिशिएशन में क्या हो रहा है, इनिशिएशन में क्या हो रहा है, देयर इज एन एमआरएनए सीक्वेंस हियर. यहाँ पे एक एमआरएनए का सीक्वेंस है, समझ लो यहाँ पे 5' है, यहाँ पे 3' है. ठीक है, तो ये एमआरएनए है हमारा, ये एमआरएनए है. अब स्मॉलर राइबोसोमल सब यूनिट आएगा और बाइंड कर जाएगा. स्मॉलर राइबोसोमल सब यूनिट आके बाइंड करेगा एमआरएनए को, बट इसको पता कैसे चलेगा कि कहाँ पे बाइंड करना है, ये ढूंढेगा कि जी जी ए जी कहाँ है. जहां पे जी जी ए जी जी है तो वहां पे जाके ये बाइंड कर जाएगा, और इस साइट को हम कहते हैं शाइन डालगार्नो सीक्वेंस. इसका नाम है शाइन डालगार्नो सीक्वेंस. ठीक है, तो हमारा स्मॉलर राइबोसोम यहाँ पे अटैच कर गया, तो इस सीक्वेंस के बाजू में ही आपको मिलेगा एयूजी विच इज अ स्टार्ट कोडा. ये हो गया, तो इसके बाद अब कौन आके बाइंड करेगा, अब आएगा टीआरएनए. ठीक है,
तो अब कौन आएगा बेटा, अब आएगा टीआरएनए, ये टीआरएनए यहाँ पे आके बाइंड कर जाएगा। ओके, दिस इज टीआरएनए। तो एयूजी का यहाँ पे एंटी कोडॉन है, तो एंटी कोडॉन में कौन होगा, यहाँ पे यू ए सी आपको यहाँ पे मिलेगा, यू ए सी। ठीक है, तो ये हो गया। तो यहाँ पे है अमाइनो एसिड, जो फर्स्ट अमाइनो एसिड है वो होगा इनिशिएटेड टीआरएनए का फॉर्माइल मिथियोनिन। ओके, जो फर्स्ट वाला होगा वो फॉर्माइल मिथियोनिन होगा। ठीक है, तो ये हो गया। तो ये हो जाने के बाद अभी टीआरएनए एंटीकोडॉन है उसके पास, कोडॉन को देख के बाइंड कर गया। अब लास्ट में कौन बाइंड करेगा, लास्ट में लार्जर सब यूनिट बाइंड करेगा राइबोसोम का। ठीक है, जो लार्जर सब यूनिट है वो आके यहाँ पे बाइंड कर जाएगा। ओके, तो इस सारे कॉम्प्लेक्स को हम कहते हैं बेटा इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स। ये जो पूरा जो कॉम्प्लेक्स बना है इसको हम कहते हैं इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स, दिस इज कॉल्ड एज इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स। ठीक है, अभी ये इनिशिएट हो गया है, ये इनिशिएट हो गया है, सारा कॉम्प्लेक्स बन गया है। इसके बाद अब हमको करना है एलोंगेशन, इसके बाद हमको प्रोसेस करना है पॉलीमराइजेशन ऑफ पेप्टाइड, या फिर आप एलोंगेशन भी कह सकते हो। ठीक है, अब क्या होगा, अब ये जो फर्स्ट टीआरएनए एयूजी के पास आके बाइंड किया है, ये पोजीशन है पेप्टाइडाइड, यू नो पेप्टिडाइल साइट का, ये है पेप्टिडाइल साइट। ठीक है, ये पेप्टिडाइल साइट है, दिस इज पी साइट। तो इसके जो राइट साइड में होगा वो कौन सा साइट होगा, वो होगा ए साइट। ठीक है, तो इसके जो बाजू में होगा, तो यहाँ पे कौन होगा, यहाँ पे होगा ए साइट, दिस इज कॉल्ड एज ए साइट। और लेफ्ट साइड में कौन होगा, यहाँ पे ई साइट। ओके, लेफ्ट साइड में ई साइट होगा। अब क्या होगा, अब क्या होगा बेटा, यहां से नया चार्ज टीआरएनए आएगा। ओके, नया चार्ज टीआरएनए विल कम एंड अटैच एट एक्सेप्टर साइट। ठीक है, एक्सेप्टर साइट में आएगा। तो जैसे ही नया टीआरएनए एक्सेप्टर साइट में आके यहाँ पे बाइंड कर जाएगा बाय बाइंडिंग विद कोडॉन एंड एंटीकोडॉन, हमारा जो राइबोसोम है वो राइट साइड मूव कर जाएगा। ओके, वो क्या करेगा बेटा, राइट साइड मूव करेगा। अब जब राइबोसोम राइट साइड मूव कर जाएगा, ओके, अब जब राइबोसोम राइट साइड मूव कर जाएगा, तो अब क्या होगा, अब क्या होगा कि जो एक्सेप्टर था वो पेप्टिडाइल में जाएगा। ओके, जो यहाँ पे पेप्टिडाइल में अमाइनो एसिड था वो छोड़ के जाएगा। ओके, विद द फर्स्ट टीआरएनए टू बाइंड। तो ये जो फर्स्ट टीआरएनए वो एग्जिट साइट में निकल के एग्जिट साइट में रहेगा, और जब राइबोसोम और आगे चले जाएगा वो एग्जिट साइट से बाहर निकल जाएगा। ये जो पूरा कॉम्प्लेक्स के अंदर हो रहा है, ठीक है, जैसे कॉम्प्लेक्स आगे आगे बढ़ता जाएगा, राइट साइड मूव होता जाएगा, एग्जिट साइट से टीआरएनए ने जो अमाइनो एसिड लाए थे वो पेप्टिडाइल साइट में छोड़ देंगे और सिर्फ टीआरएनए बाहर जाएंगे, और जो ये साइट में एक्सेप्टर साइट में जो चार्ज टीआरएनए लाएगा वो अमाइनो एसिड के साथ लाएगा। और जो पूरी पेप्टिडाइल चेन बनती है, ये बनती है पेप्टिडाइल साइट में ही बनेगी, पेप्टिडाइल साइट में बनेगी। ठीक है, क्लियर हो रहा है? तो अब ये पूरा एलोंगेशन हो गया, समझो। अब ऐसा बनते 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 पता नहीं कितने सारे आपने अमाइनो एसिड्स बना लिए, तो एक सारा आपने प्रोटीन बना लिया। अब आपको क्या करना है, ये जो राइबोसोम राइट साइड मूव कर रहा है, ये लास्ट कोडॉन के पास आएगा, पता नहीं यहाँ पे लास्ट कोडॉन आएगा, यू नो यू ये पता नहीं यू ये एक स्टॉप कोडॉन है, यहाँ पे आके आ जाएगा। ये राइबोसोमल का जो सारा सब यूनिट है, लार्जर और स्मॉलर दोनों, ये आएंगे स्टॉप कोडॉन के पास, स्टॉप कोडॉन के पास आके रुक जाएंगे और ऐसे बैठे हुए रहेंगे। इस टाइम पे हु विल कम, रिलीज फैक्टर विल कम, वो रिलीज फैक्टर विल कम एंड बाइंड टू द लार्जर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम, एंड देन देयर विल बी एन डिसोसिएशन, सारे अलग हो जाएंगे, लार्जर राइबोसोमल सब यूनिट अलग हो जाएगा, स्मॉलर राइबोसोमल सब यूनिट अलग हो जाएगा, टीआरएनए अपना काम करके छोड़ देगा, एंड दिस प्रोटीन हैज बीन रिलीज्ड। ये प्रोटीन पूरे से सिंथेसाइज करके रिलीज हो जाएगा, सो एवरीथिंग इज डिसोसिएटेड। तो ये सारे प्रोसेस में हमको मिला क्या, प्रोटीन मिला। ओके, तो ये चीजें आपको याद रखनी है, एक्टिवेशन, चार्जिंग ऑफ टीआरएनए, इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन, शाइन-डाल्गारनो सीक्वेंस, एलोंगेशन कैसे हो रहा है, राइबोसोम राइट साइड मूव होते जा रहा है, टीआरएनए अमाइनो एसिड दे के ई साइट से बाहर आ रहा है, ए साइट में नया चार्ज्ड टीआरएनए अमाइनो एसिड को लेके आ रहा है, बाइंडिंग कहाँ पे हो रही है प्रोटीन की, पेप्टिडाइल साइट में हो रही है।
ठीक है, देखो वहां पे ऑलरेडी चयन हो गई है, और जो नया आएगा वो भी पेप्टिडाइल में ऐड होते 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 जाएगा, ठीक है। देन देयर विल बी टर्मिनेशन बाय द स्टॉप कोडॉन, स्टॉप कोडॉन में आके हमारा राइबोसोमल कॉम्प्लेक्स रुक जाएगा, रिलीज फैक्टर से सारे डिसोसिएट हो जाएंगे। इज दिस क्लियर नाउ? क्या ये चीज अभी क्लियर है? अमाइनो एसिड विथ एटीपी इन एन एंजाइम अमाइनो एसिड टीआरएनए सिंथेटेज, अमाइनो एसिड ऐड कर गया, यहाँ पे बना एएमपी पाइरोफॉस्फेट बाहर निकला। अभी ये एएमपी बाहर निकलेगा और कौन आके अटैच करेगा? टीआरएनए। तो टीआरएनए अमाइनो एसिड में मिल जाएगा, ओके, अमाइनो एसिड के साथ मिल जाएगा इनसाइड द एंजाइम। अब क्या होगा, ये टीआरएनए जैसे ही अमाइनो एसिड को अपने साथ ले लेगा, दिस विल बी कॉल्ड एज चार्ज्ड, तो ये एंजाइम को छोड़ देंगे। सी, एंजाइम की जरूरत ही इसलिए थी ताकि अमाइनो एसिड और टीआरएनए का मिलाप हो। जैसे ये दोनों मिल जाए, अमाइनो एसिड और टीआरएनए चार्ज होकर बाहर निकल जाएंगे, एंजाइम अपना काम कहीं और देखेगा, ठीक है। और ये जो अमाइनो एसिड है ये किसी और को चार्ज करेगा, दिस एंजाइम विल हेल्प इन द चार्जिंग ऑफ सम अदर अमाइनो एसिड और टीआरएनए, ओके। बस आपको इतना याद रखना है। देखो ये सब एनसीईआरटी में दिया हुआ है, बट एक प्रॉपर ऑर्डर में नहीं दिया, तो वही चीज मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन की है, ठीक है। तो एंटीकोडॉन इज एन अनपेड ट्रिपलेट ऑफ बेसिस इन एन एक्सपोज्ड पोजिशन ऑफ, तो एंटीकोडॉन एक अनपेड ट्रिपलेट है, ये कौन से आरएनए में आपको देखने मिलेगा? एक्सपोज्ड पोजिशन है कौन से आरएनए में? एंटीकोडॉन अनपेड ट्रिपलेट इन विच टीआरएनए यू विल, सॉरी, इन विच आरएनए विल सी दिस, ओके, वेरी गुड हिमांशी। व्हाट अबाउट क्लास 12? What do you think is the answer to this? tRNA. Okay? तो मैंने structure कल भी दिखाया था, आज भी दिखाया है। तो tRNA is the structure which carries three loops, जिसमें जो सबसे नीचे है वो वाला anticodon loop है, ठीक है। तो now we are coming to the regulation of gene expression. तो अब क्या होगा बेटा, in eukaryotes gene expression occurs by following levels, ठीक है। मतलब हम कहते हैं ना जीन एक्सप्रेस हो रहा है, जीन एक्सप्रेस हो रहा है, कैसे एक्सप्रेस होता है? देखो बेटा, कोई भी जीन को एक्सप्रेस करने के लिए पहले जीन का होना जरूरी है, जीन होगा तभी तो एक्सप्रेस होगा। अब सिर्फ जीन का होना जरूरी नहीं है, जीन होगा डीएनए में, और डीएनए के पास इंफॉर्मेशन है, जेनेटिक इंफॉर्मेशन। डीएनए के पास क्या है? जेनेटिक इंफॉर्मेशन है। ये जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है ये ट्रांसक्रिप्ट करेगी इनटू एमआरएनए, ओके। यूकैरियोट्स में पहले क्या बनेगा? एचएनआरएनए, हेटेरोजिनस न्यूक्लियर आरएनए, व्हिच इज कॉल्ड एज इमैच्योर आरएनए और प्री आरएनए, ठीक है। इसको हमने प्रोसेसिंग किया, ओके, यहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन हुआ, दिस इज कॉल्ड एज ट्रांसक्रिप्शनल लेवल, मिला हमको एचएनआरएनए। तो ये जो एचएनआरएनए है ये इमैच्योर है, हमको इससे क्या बनाना है? मैच्योर आरएनए। तो मैच्योर आरएनए कैसे होगा? बाय प्रोसेसिंग। तो प्रोसेसिंग में हमने क्या क्या किया? वी डिड स्प्लाइसिंग, कैपिंग एंड टेलिंग। स्प्लाइसिंग में वी रिमूव्ड इंट्रॉन्स एंड केप्ट ओनली एक्सॉन्स, बिकॉज एक्सॉन्स आर फंक्शनल, एक्सॉन्स ही फंक्शनल जीन है, ठीक है। और हमने क्या किया बेटा? ऐड किया मिथाइल ग्वानोसिन फॉस्फेट को, ओके, मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट को हमने ऐड किया इन द 5' एंड। तो फिर एमआरएनए के 3' एंड में हमने टेलिंग किया, वी डिड पॉली एडेनाइलेशन, मतलब एडेनाइन ग्रुप को, बहुत सारे एडेनाइन्स को ऐड कर लिया हमने। तो दीज थ्री प्रोसेस वी डन टू मेक इमेच्योर आरएनए टू मैच्योर आरएनए। अब ये जो मैच्योर आरएनए बना है ये न्यूक्लियस से बाहर आएगा इनटू द साइटोप्लाज्म। तो साइटोप्लाज्म में आके यहाँ पे क्या होगा? यहाँ पे होगा ट्रांसलेशन। तो कैसे ट्रांसलेशन हुआ अभी अभी हमने पढ़ा, तो इससे हमको क्या मिला? प्रोटीन मिला। अब ये जो प्रोटीन है ये करेगा एक्सप्रेस करेगा कोई भी फीनोटाइप को, ठीक है। तो दिस इज कॉल्ड जेनेटिक एक्सप्रेशन और जीन एक्सप्रेशन। तो ये जो जीन डीएनए में है, इसके पास इंफॉर्मेशन है, वो इंफॉर्मेशन कॉपी हुआ आरएनए के पास, वो आरएनए ने ट्रांसलेट किया लैंग्वेज को इन द फॉर्म ऑफ प्रोटीन। अब ये प्रोटीन डिफरेंट टाइप ऑफ लैंग्वेज रख रहा है, ट्रांसलेटेड लैंग्वेज, ये अभी एक्सप्रेस करेगा। सो दिस इज कॉल्ड एज एक्सप्रेशन ऑफ जीन्स, ठीक है। ये फिनोटिपिकली आपको दिख सकता है कई कबार, या फिर दिख नहीं सकता अगर ये मेटाबॉलिकली हो रहा है,
ओके, अगर एक्सप्रेशन मेटाबॉलिक फंक्शनिंग में हो रहा है तो देन इट इज नॉट विजिबल. अगर ये मेटाबॉलिक नहीं आपको फिजिकल में या फिर आपको कुछ भी दिखने में मिल रहा है तो देन यू विल बी डेफिनेटली सीइंग इट इन अ फिनोटाइपिक एक्सप्रेशन. जैसे आई कलर, ठीक है, जब पैदा हो रहा है बच्चा तो उस टाइम पे आई कलर हो गया, हेयर कलर हो गया, दिस आर ऑल द एक्सप्रेशंस. ठीक है, सो ये चीज आपको याद रखनी है. यूकैरियोट्स में जीन एक्सप्रेशंस इस इन लेवल्स में होता है. ठीक है, प्रोकैरियोट्स में तो बहुत सिंपल है. वॉट एवर दैट इज हैपनिंग, वहां पे कपल्ड रिएक्शन देखा हमने, ट्रांसक्रिप्शन के साथ साथ ही ट्रांसलेशन स्टार्ट किया था. ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन साथ में हो रहे हैं, क्यों? क्योंकि वहां पे सेपरेशन नहीं है ना न्यूक्लियस का. एक बड़ा सा कंपार्टमेंट है जिसमें साइटोप्लाज्म है. अभी ट्रांसक्रिप्शन हो ही रहा है कि नेक्स्ट एंड में ट्रांसलेशन स्टार्ट कर लिया, दैट इज कपलिंग रिएक्शन. वहां पे इतना सब होने की जरूरत नहीं है. और जो एमआरएनए बना है प्रोकैरियोट्स में वो एक फुल्ली फंक्शनल है. जैसे यूकैरियोट्स में एचएनआरएनए से फिर एमआरएनए बना, ऐसा नहीं. वो प्योरली फंक्शनल एमआरएनए होता है जो ट्रांसलेशन के लिए एकदम से रेडी होता है. ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पे सिर्फ यूकैरियोट्स का दिया है. क्लियर ना? अब मैं बता रही थी कि हाँ भाई, जीन एक्सप्रेशन एक्सप्रेशन हो रहा है तो इसका डेफिनेशन क्या है. ओके, जीन एक्सप्रेशन का बेटा यहाँ पे मैंने डेफिनेशन लिखा है. जीन एक्सप्रेशन इज अ टाइप, यू नो, इज अ मैकेनिज्म एट मॉलिक्यूलर लेवल. ये एक मैकेनिज्म हो रहा है मॉलिक्यूलर लेवल में, विच इज एबल टू एक्सप्रेस इटसेल्फ, ओके, इन फीनोटाइप ऑफ एन ऑर्गेनिज्म. आप एक ऑर्गेनिज्म में उस एक्सप्रेशन को देख सकते हो. ओके, आप उस एक्सप्रेशन को देख सकते हो, दैट इज कॉल्ड एज जीन एक्सप्रेशन. हमारे क्रोमोसोम में हजारों जीन्स हैं, हजारों जीन्स डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ एक्सप्रेशंस करते हैं. कई कबार फिनोटिपिकली वो दिखते हैं, कई कबार वो नहीं दिखते, क्योंकि दे विल बी डूइंग द मेटाबॉलिकल फंक्शंस. ठीक है, चलो, अभी इन सारे जीन्स में देयर आर टू कैटेगरी ऑफ जीन्स. हम लोग पढ़ते हैं दो कैटेगरी ऑफ जीन्स. फर्स्ट कैटेगरी ऑफ जीन्स को हम कहते हैं बेटा हाउसकीपिंग जीन्स. हाउसकीपिंग, तो इनका मतलब क्या है? दीज आर द जीन्स दैट एक्सप्रेस ऑल द टाइम. ये हमेशा ही एक्सप्रेस होते रहते हैं एंड दे आर नेसेसरी इन मेटाबॉलिज्म. उनका एक्सप्रेस होना जरूरी भी है मेटाबॉलिज्म करने के लिए. ओके, जैसे ही आदमी पैदा हुआ मरते दम तक इसके क्रोमोसोम में वो जो स्पेशलाइज्ड जीन है, जो हाउसकीपिंग जीन है, वो हमेशा एक्सप्रेशन में रहे, हमेशा एक्सप्रेस हो ही रहा है. जैसे हमारा स्किन कलर बेटा, अवर स्किन कलर इज एक्सप्रेस्ड फ्रॉम अवर यू नो बर्थ टू डेथ. हमारा आई कलर एक बार एक्सप्रेशन हो गया, वो क्या हो रहा है, सेम है पैदा होने से मरने तक. लेकिन कुछ जीन्स हैं जो रेगुलेट करती हैं बेस्ड ऑन द एनवायरमेंट एंड फिजियोलॉजी एंड सर्कमस्टांसेस. वो देखते हैं कि हाँ भाई सिचुएशन कैसा है, उसके हिसाब से वो रेगुलेट करते हैं जीन को. ओके, वो अपने अपना जो जीन है ना उसको चेंजेस करते हैं, रेगुलेशन में लाते हैं. दीज आर कॉल्ड एज रेगुलेटरी जीन्स. कुछ टाइप के जीन्स हैं जो हाउसकीपिंग है, वो हमेशा ही एक्सप्रेस होते रहते हैं. जो रेगुलेटरी जीन है, दे डू नॉट एक्सप्रेस ऑल द टाइम इन सेल्स. वो हमेशा एक्सप्रेस नहीं होते, उनका एक्टिविटी जो है वो रेगुलेट किया जाता है बेस्ड ऑन सेवरल फैक्टर्स. सेवरल फैक्टर्स के बेसिस पे वो रेगुलेट होते हैं. रेगुलेटरी जीन्स को बेटा लग्जरी जीन्स भी कहते हैं और नॉन कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स भी कहते हैं. जो हाउसकीपिंग जीन्स है, वी कॉल देम एज कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स. दीज आर टू टाइप्स ऑफ जीन्स विच यू नीड टू अंडरस्टैंड. अब हाउसकीपिंग जीन्स के बारे में कुछ पढ़ने की जरूरत है नहीं, क्योंकि हमेशा एक्सप्रेस होते हैं. हमारा इंटरेस्ट कौन है? जीन रेगुलेशन में. जो जीन रेगुलेट हो रहा है उसमें हमका इंटरेस्ट है, उसमें हमारा इंटरेस्ट है, तब हम वो देखते हैं. तो जीन रेगुलेशन क्या है? वो जो पर्टिकुलर जीन है वो रेगुलेट कर रहा है, तो उसका मतलब क्या है, क्या रेगुलेशन हो रहा है? तो जीन रेगुलेशन इज अ मैकेनिज्म ऑफ स्विचिंग ऑन और ऑफ ऑफ ए जीन डिपेंडिंग अपॉन द रिक्वायरमेंट और स्टेट ऑफ डेवलपमेंट. मतलब उस जीन का एक्सप्रेशन को वो कई कबार ऑन करता है, कभी ऑफ करता है. एक्सप्रेशन कभी ऑन है, कभी ऑफ है, तो इसको रेगुलेशन कहते हैं. ठीक है, ये इसका है रेगुलेशन. तो जीन रेगुलेशन इज अ मैकेनिज्म ऑफ स्विचिंग ऑन एंड ऑफ ऑफ अ जीन डिपेंडिंग अपॉन द रिक्वायरमेंट एंड अदर फैक्टर्स. ठीक है, इसको कहते हैं जीन रेगुलेशन. इसके बारे में बहुत सारा पढ़ने का है, वो हम आगे के क्लासेस में देखेंगे. ठीक है, तो ये एक स्लाइड करके हम लोग निकल जाएंगे बेटा, प्लीज डोंट लीव द मीटिंग. तो किन बेसिस पे जीन रेगुलेट होता है? द मेटाबॉलिक फिजियोलॉजिकल एंड एनवायरमेंटल कंडीशंस, दे रेगुलेट द जीन एक्सप्रेशन. मैंने बताया ना, जीन एक्सप्रेशन जैसे स्विचिंग ऑन एंड ऑफ हो रहा है,
तो किन फैक्टर्स पे हो रहा है? इन फैक्टर्स पे, मेटाबॉलिक, फिजियोलॉजिकल, एनवायरमेंटल कंडीशंस पे. इसका एग्जांपल क्या है मैम? एक अच्छा से एग्जांपल से आप एक्सप्लेन करिए. देखो बेटा, एक ईकोलाई बैक्टीरिया है, एक ईकोलाई बैक्टीरिया है, इसके पास एक एंजाइम है. ईकोलाई के पास एक एंजाइम है जिसका नाम है बीटा गैलेक्टोसिडेज. ये बीटा गैलेक्टोसिडेज बहुत जरूरी है ईकोलाई के अंदर लैक्टोज के डाइसैकेराइड को हाइड्रोलाइज करने के लिए इनटू गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज. यू नो इट, यू हैव स्टडीड दिस इन द बायोमोलिक्यूल्स. आपने लास्ट क्लास 11th में बायोमोलिक्यूल्स में पढ़ा है, लैक्टोज इज अ डाइसैकेराइड. इट इज मेड अप ऑफ टू यूनिट्स, गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज. गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज, जो ये जो लैक्टोज है ये हाइड्रोलाइज करके गैलेक्टोज और ग्लूकोज बन रहा है, और ये दोनों जो है मोनोसैकेराइड्स हैं. तो इसका जो हाइड्रोलाइसिस हो रहा है ये हो रहा है विद द हेल्प ऑफ एंजाइम्स बीटा गैलेक्टोसिडेज. ठीक है, तो ये कब हो रहा है? ओके, तो नाउ इन द एब्सेंस ऑफ लैक्टोज द सिंथेसिस ऑफ बीटा गैलेक्टोसिडेज स्टॉप्स. ठीक है, तो ये जो एंजाइम है बेटा ये है एक्सप्रेशन ऑफ अ जीन. मतलब जब जीन एक्सप्रेस हुआ है तो प्रोटीन बनाएगा. जीन एक्सप्रेस हुआ है तो वो ट्रांसक्रिप्शन करेगा, ट्रांसलेशन करेगा, एक प्रोटीन बनाएगा. बेटा ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन्स. तो ये जो बीटा गैलेक्टोसिडेज है ये एक्सप्रेशन है, ये प्रोटीन है. ये प्रोटीन कब बना है? जब लैक्टोज है. जब लैक्टोज नहीं है तब ये प्रोटीन भी नहीं बनेगा. सो दिस इज कॉल्ड रेगुलेशन. जब लैक्टोज है तब स्विच ऑन हो रहा है, जब लैक्टोज नहीं है तब स्विच ऑफ हो रहा है. दिस इज कॉल्ड जीन रेगुलेशन. एक बेस्ट एग्जांपल के साथ मैंने आपको एक्सप्लेन किया. ठीक है, द डेवलपमेंट एंड डिफरेंशिएशन ऑफ एम्ब्रियो इनटू अडल्ट आर अ रिजल्ट ऑफ एक्सप्रेशन ऑफ सेवरल सेट ऑफ जीन्स. ठीक है, चलो आपने इतना समझ लिया, ये काफी है. ओके, फर्दर हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे. इन द नेक्स्ट क्लास वी विल कंटिन्यू द लैकोपेरॉन. ठीक है, हम लोग लैकोपेरॉन को नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे. ओके, थैंक यू सो मच फॉर अटेंडिंग द क्लास. अगर आपके पास कुछ भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो मुझे. ट्रांसलेशन कुछ ज्यादा ही टाइम ले लिया है ना, बट आई होप दिस इज क्लियर. ट्रांसलेशन क्लियर है ना बेटा? किसी को कुछ डाउट है ट्रांसलेशन में? अनट्रांसलेटेड रीजन्स होते हैं एमआरएनए में, उनका कुछ काम नहीं होता, वो ट्रांसलेशन में हेल्प नहीं करते, बस बैठे हुए होते हैं. 5 रीजन और 3 रीजन बोथ द केसेस में. डू यू हैव एनी डाउट्स? राइट क्लियर इफ इट इज क्लियर. Translation is clear? Say yes or clear. कुछ तो बताओ. Yes, class 12 and Himanshi. Okay. Okay then, thank you so much for attending the class. See you in the next class. Thank you so much. Thank you.